एक घने जंगल में एक तोता और चींटी रहते थे। तोता हर दिन ऊंची शाखाओं पर बैठकर मिठास भरी आवाज में गाना गाता था, जिसे चींटी सुनती और खुश होती। एक दिन चींटी एक पानी की धारा में बहने लगी। तोते ने तुरंत उसे अपनी चोंच में उठाकर सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। इस घटना के बाद दोनों में गहरी दोस्ती हो गई। चींटी तोते के लिए मीठे फल लाती और तोता उसे अपनी उड़ान पर ले जाता। वे दोनों एक दूसरे के बिना अधूरे थे। इस तरह उनका प्रेम बढ़ता गया और वे जीवन भर साथ रहे।